अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम बनाने वाले हैं पुलाव, चिकन पुलाव। सबसे पहले हम प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है। आपने इस कप प्याज को ब्राउन करना है, तो आपने इसमें अपने टमाटर और मिर्चियाँ डाल देनी है। पानी डाल दीजिए। साथ ही इसमें अपने मिर्च और नमक डालना है। आपने इसमें नमक डालना है, बाद में हम नमक चेक कर लेंगे। अभी हम इसको दम लगा देना है, तो हमारा टमाटर वगैरह गल जाए। 5-10 मिनट के लिए इसको हमें दम लगा देना है। टमाटर हमारे गल चुके हैं। अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। साथ ही हम इसमें थूम और अदरक जो कि मैंने ग्राइंड करके रखा हुआ है वो डाल दूँगा। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए दम करा देंगे ताकि मुर्गी हमारी गल जाए थोड़ी सी। चिकन हमारा काफ़ी हद तक ठीक हो चुका है। अब हम इसको भून लेंगे। इसमें बिरयानी मसाला डाल दें।
फ्रेंड्स, चिकन हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। अच्छे से भून चुका है हमारा चिकन। मैंने 4.5 गिलास चावल भिगोए थे। 4.5 गिलास हमारे चावल हैं और 6.5 गिलास हमारा पानी जाएगा इसमें। ये 6.5 गिलास हमारा इसमें पानी चला गया। ये पानी का उबाला आ गया है। अब हम इसमें चावल डाल देंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा चावल डाल देंगे। जब एक उबाला आ जाएगा इसको आपने बंद करा देना है, स्टीम कर देना है 20 मिनट के लिए। इसको हम अच्छे से कवर कर देंगे और 20 मिनट के लिए स्टीम कर देंगे। मिलते हैं 20 मिनट के बाद। फ्रेंड्स, 20 मिनट हमारे हो चुके हैं। देखते हैं तो गाइस, चिकन पुलाव हमारा बिल्कुल रेडी है। वीडियो अच्छे लगे तो कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सलाम अलैकुम।